सीज़न 5 एंड सुनीता मुखर्जी ने जो ऑर्गेनाइज़ किया है और मैंने आपके लिए एक बहुत अच्छा वीडियो भेजा था. Yes, we have seen that. Yes. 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 It's amazing. Yes. Thank you so much. My heartiest congratulations to all the contestants. And I'm waiting to crown the winners. And बहुत मेहनत की होगी उन सब ने, पर मेरा यही मानना है कि ये एक पड़ाव है, एक सीढ़ी है आगे जाने के लिए, ये डेस्टिनेशन नहीं है. तो इसे स्पोर्टिंगली और इंथुजियास्टिकली और पॉजिटिवली लेना चाहिए. जो जीते और हारे दोनों को आगे जाके मेहनत करनी पड़ेगी, ये सिर्फ एक शुरुआत है. सो मैं और यहाँ ऑल द बेस्ट विशेस टू द कंटेस्टेंट. यहाँ पर वर्ल्ड से कंटेस्टेंट आए हैं, तो मलेशिया है, बांग्लादेश है, यूएस है, हर जगह से आए हैं, तो आप उनके लिए कुछ बोलिए. इंटरनेशनल टाइम है, बहुत प्राउड हूँ कि मेरा मुंबई शहर इतना इंटरनेशनल हो गया है. थैंक यू टू मलेशिया. यहाँ मतलब सारे दुनिया भर के कंटेस्टेंट आए हैं. और आप सब बॉलीवुड के लोगों ने इसे इतना फेमस बनाया है कि अगर जब मैं बोलती हूँ मैं बॉम्बे में कर रही हूँ तो बॉम्बे ही लगता है कि तुषार के पास ही आ गए सब. एंड बॉलीवुड वी विल बी तुषार, वी विल बी सो ऑनर्ड एंड आवर कंटेस्टेंट्स आर सो ब्लेस्ड टू रिसीव दिस प्रेस्टीजियस अवार्ड फ्रॉम यू एंड द क्राउन. सो थैंक यू सो मच टू बी हियर एंड वेरी एक्साइटेड टू सी सच अ वार्म रिसेप्शन फ्रॉम ऑल द मीडिया. एंड I'm sure the show has been a super duper hit. The series of competitions that have happened preceding to this event have been superb, which is why there's so much buzz out here for the finale and for the winners to be announced. Yes. So I think we should go and do the needful. Yes, yes. Your presence has please made welcome. So most I'm trying title for this show. I'm winner. First title is Mrs. International winner and second title is Pride of International. So I feel very proud and myself Kajal Mahi, I'm from Bhopal. Thank you so much. I'm honored to be crowned today with best wishes from my parents, friends, family and definitely Sridhar Bhagat to give me this platform and also Pooja. My friends and my supporters, my relatives, entire team, thank you very much, love it. Myself Ishanya Boyer, I am Ishanya Foundation Maharashtra Rajya State founder. Mujhe bahut acha laga is show mein aakar aur thank you Sunita ma'am aur thank you so much all. Aur बहुत अच्छा लग रहा है, मैं इतने दूर से आया हूँ गढ़चिरौली डिस्ट्रिक्ट से, नक्सलग्रस्त साइड से, तो आपके मुंबई में आकर मेरे को बहुत अच्छा लगा. थैंक यू सो मच मुंबई कर. आई एम फ्रॉम सतारा एंड आई एम हैप्पी, वेरी हैप्पी टुडे फॉर दिस अवार्ड. दिस इज डेडिकेटेड टू माय मॉम एंड डैड. थैंक यू. गुड इवनिंग ऑल ऑफ यू. माय नेम इज रीता पादतौनी. बाय प्रोफेशन आई एम लेक्चरर ब्यूटिशियन. आई एम पार्टिसिपेटिंग ग्लैमर आइकॉन 2020-30. I am very pleased for performance and thanks for audience and judges give me this wonderful performance. आंकला उदयपुर से हूँ और मैं एक डॉक्टर हूँ और एक फार्मास्यूटिकल कंपनी चलाती हूँ. मैं आई विल लाइक टू थैंक ऑल माई मेंटर्स ओवर हियर एंड स्पेशली माई हस्बैंड टू टेक टू सपोर्ट मी इन ऑल दी थिंग्स विच वी हैव डन फॉर मी as the way I have done on this. Thank you. Yes. Myself Preeti Rupani and I am a numerologist, astrologer and a therapist from Nagpur, and I am really grateful to win this pageant, and even I got one more award, that is Mrs. Popular. So I'm really grateful for that, and I just wish to say if you are giving your best in your life, so definitely you will give, you will win and success will be yours. Thank you. मेरी एज 55 ईयर्स है और बड़े बड़े दो बच्चे हैं, बेटे की शादी होने वाली है, बहू आने वाली है. इस उम्र में मैं विनर बन के बहुत खुशी महसूस हो रही है मुझे. थैंक यू. Yes, all. I'm a diploma student studying for culinary arts and I'm from Malaysia. And then I really It's really unexpected for me. First of all, I need to thank my parents. They are over here. I'm really proud to be at here. And the most important, Miss Shamini. She's the one who trained me and brought to me until here. I'm really grateful, thankful to all of them who support me. Thank you.
Sheila Balakrishnan and I'm from Malaysia. I'd like to take this opportunity to thank each and every one of you, especially to my dearest family, my husband, both my kids, Chanika and Shonika, my father, and a special thanks to Sanma, Vishamini, to international glam icon, Madam Sunita. Thank you so much. I wish my mom was here today to witness this beautiful day in this beautiful country, India. Thank you so much. प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट, मुझे अच्छा लगा यहाँ पे आके बहुत. दो दिन का था तो फर्स्ट डे भी मैंने अच्छा इन्जॉय किया और आज भी इन्जॉय किया. एक्चुअली जीतना नहीं था मुझे, बस जो चीज़ के लिए मैं खड़ा हुआ स्टेज पे वो मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी. और थैंक यू लीजा मैम के लिए कि लीजा मैम के वजह से मैं आज यहाँ पे खड़ा रहा. और ये मेरा फर्स्ट टाइम था. देखने में लगता है कि सब कुछ ईजी होता है, पर चार लोगों में नहीं, दस लोगों में भी नहीं. आप दो लोगों में भी बात करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्या होता है क्या नहीं होता है. ये चीज़ सीखने के लिए मैं आज यहाँ पे आया हूँ. थैंक यू सो मच. अच्छा लगा, ये बहुत ब्यूटीफुल प्लेटफॉर्म था एक वुमेन को एनहेंस करने का, ब्यूटी इनर और आउटर. मुझे बहुत खुशी हुई कि मैं यहाँ इस प्लेटफॉर्म में आई हूँ, ब्यूटीफुल प्लेटफॉर्म में आई हूँ. मुझे एक मौका मिला और मैं रनर अप बनी हूँ, क्लासिकल रनर अप. मुझे क्राउन मिला है तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई है. इसके लिए मैं बहुत बहुत खुश हूँ. I am with Dr. Mrs. Sunita Bhagat since last two seasons. First season I did it in Dubai. I was a grooming director in skin and hair. And this time my friend is also there, Dr. Harshada. She is MD Ayurveda and she is also a jury member. Dr. Harshada, how did you like this? I'm feeling very great to attend this show. It's a very good platform for newcomers to gain the confidence as well as to spread more awareness about health and fitness in the society. And of course, they are doing some good social works also along with it. Not only it is related with the beauty and some glamour world, but they are doing very, like many contestants, they are into many NGOs and doing so many good social works. So I feel it is a great platform to spread more awareness in people with the help of them. Thank you so much. Thank you so much, ma'am. Thank you so much. और मिसेस का जो इवेंट हुआ है आज, ये एक्सपीरियंस मिला है कि मिसेस जो है वो हाउस वाइफ है और हाउस वाइफ को घर में से बाहर निकलना बहुत मुश्किल बात है. और मिस कंटेस्टेंट जो है, मिस भी कॉलेज करती है, जॉब करती है, तो उनको भी वहाँ से यहाँ तक लाना बहुत मुश्किल का काम है. तो उनसे बात करना, उनसे कनेक्टिविटी करके उनको यहाँ तक लेकर आना, ये बहुत बड़ी बात है जो आज सुनीता मैम ने किया है. तो एक्सपीरियंस ये रहा कि अगर महिलाओं को कुछ तो भी चाहिए, कि कोई तो एक ऐसा स्तर चाहिए कि उनको वो लेवल पर कोई तो लेकर जाए और उनको अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए कि वो कुछ तो कर सके लेडीज़. तो आज वो अच्छा लगा कि एक महिला को एक लेडीज़ ही लेकर आती है. आजकल लेडीज़ लेडीज़ को खींचती है, तो लेकिन ये मैम ऐसा कर रही है कि जो लेडीज़ आगे बढ़ना चाहती है उसको और आगे लेकर जाओ. बस आज मैंने देखा है कि बहुत बार मैं पल्लवी फ्रॉम पुणे और मैंने आज देखा है कि यहाँ पर सब ज़्यादा फीमेल है वो डॉक्टर है, डॉक्टर ने पार्टिसिपेट किया है. तो मुझे आज इस बात की बहुत खुशी हो रही है कि नए नए लोग आते हैं, फीमेल मेल सब आते हैं, लेकिन डॉक्टर जैसे लोग आ रहे हैं इस फिल्म में. तो मुझे इस बात की बहुत खुशी हो रही है. थैंक यू. मैं इस एसोसिएशन में सुनीता भगत से लास्ट दिन दुबई से हुई हूँ और हमेशा इनके कंटेस्टेंट्स बहुत ही अच्छे रहते हैं. और इस बात स्पेशली मलेशिया से भी आए हैं, दुबई से भी आए हैं. ये एक इंटरनेशनल पेजेंट हो गया है और इसका इतना नाम है कि इनके नाम से ही पार्टिसिपेंट्स इधर आते हैं और हमें बहुत मज़ा आता है और हमको बहुत अच्छे से ट्रीट किया जाता है. एज ए जूरी मेम्बर वी रियली एन्जॉय द कंटेस्टेंट्स राउंड एंड द कंटेस्टेंट्स आर वेरी इंटेलिजेंट एंड वेरी ग्रेसफुल. Yeah, this event is wonderful because I saw a lot of participants. They are so energetic. Even if the age is less, but by brain and by energy,
they are so upcrowing, they are beautiful and helping the society a lot and making the place a better and lively and happily to live in. Thank you so much. Myself is Dr. Jyoti Borse from Pune. I am consultant anesthetist and intensivist, and I was the winner of Mrs. Diva 2023. Then I was Mrs. Pune first runner-up, and I am brand ambassador of Aroma Production from Pune. And I also participated. I am very happily participated in Poshak Runway from Kalyan, and I was the Mrs. Fitness in iModa. Thank you so much and great evening. Yes, उनका जो इवेंट जो देख रहे हैं आज हम, इनका लेवल ही अलग है. यहाँ पे जो पार्टिसिपेंट्स को जितना ईज किया जा रहा है, जितने कंफर्ट में रखा जा रहा है, और उनको जो एक नेक्स्ट लेवल पे पहुँचाने की जो प्रैक्टिस की जा रही है, जो शुरुआत की जा रही है, वो बिल्कुल ट्रेमेंडस है. बहुत इन्जॉय कर रहे हैं. और डेफिनेटली ये जो इवेंट होता है वो किसी भी मेल फीमेल पार्टिसिपेंट के लिए उसको एक लेवल से दूसरे लेवल पे ले जाने के लिए होता है. तो जो सुनीता मैम प्रोग्राम कर रही है, जो इवेंट कर रही है, वो ये काम कर रही है और करेगी कि जो भी यहाँ पे आए हैं डेफिनेटली बहुत सारी चीज़ें सीख के जा रहे हैं. वो ग्रूम होके जाने वाले हैं यहाँ से और अपने आप को एक अलग आयाम पे देखेंगे वो कुछ समय में. तो सुनीता मैम जो कर रही है ये इवेंट जो आज हम देख रहे हैं, जहाँ का हम हिस्सा बने हैं, बहुत ही ग्रैंड है. और इसका जो स्तर है और बढ़ता जाएगा, क्योंकि इंटरनेशनल तो होने की, इंटरनेशनल होना देखिए एक लेवल होता है, लेकिन जो लोग होते हैं वो कितने प्रेम से आते हैं, जो उनका नेचर कैसा है, वो कितना एंजॉय करते हैं, वो मैटर करता है. तो मुझे लगता है सारे जो पार्टिसिपेंट्स हैं सबके चेहरे पे दिख रही है कि वो खुश हैं, बहुत एंजॉय कर रहे हैं शो को शुरू से लेके अभी तक. तो ये बहुत बड़ी बात है किसी भी शो ऑर्गेनाइजर के लिए. देखो, मैं डॉक्टर ममता छेड़ा हूँ. मैं इनको स्किन और हेयर में, मैं इनको ग्रूमिंग भी कर रही हूँ. तो पार्टिसिपेंट इतने एंथुसियास्टिक है और वो लोग नई चीज़ सीखने के लिए बहुत तैयार और सीख भी जाते हैं. और ये क्वालिटीज़ इनकी बहुत अच्छी लगती हमें कि वो लोग तुरंत अडेप्ट कर लेते हैं न्यू चीज़ सीखने में. और वो लोग बहुत डिसिप्लिन है और टाइम पे आते हैं. तो ये बहुत हमें अच्छा लगता है. जो भी यहाँ पे आए हैं, जो भी लोग हैं यहाँ पे, वो ज़रूर कुछ ना कुछ परिवर्तन के लिए और कुछ ना कुछ नया सीखने के लिए यहाँ पे आए हैं. तो वो अपने आप को बदलना चाहते हैं, अपने आप में कुछ चेंजेस लाना चाहते हैं, ग्रोथ करना चाहते हैं. दैट्स व्हाई दे आर हियर. तो ये बहुत बेस्ट क्वालिटी होती है. क्योंकि उससे पहले मैंने इंडिया में 15 साल काम किया है. मैं बिलीव करती हूँ कि कुछ भी करने के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है. जो हमारे को स्टॉप करता है, दैट इज़ इधर वी आर इन पास्ट और इन फ्यूचर, द पावर ऑफ नाउ. अगर हम आज में विश्वास करें, कल का और पीछे का ना सोचें, तो हम कुछ भी कर सकते हैं. खुल के जियो और आज में जियो. ग्लैम आइकॉन सीजन 6 की तरफ बढ़ रहा है और सीजन 5 तक इतना अच्छा किया कि हम लोग जब सीजन 1 में आए तो हमारे सिर्फ इंडिया के कंटेस्टेंट होते थे. बट अभी आपको ये जान करके आप बहुत अच्छा लगेगा कि हमारे पास मलेशिया, US, बांग्लादेश, दुबई, ओमान, कतार, USA, हर जगह के लोग आ रहे हैं. तो प्लीज मैं सबको बोलना चाहूँगी, मुझे इसी तरह सपोर्ट और अपना प्यार देते रहिए, ताकि मैं और भी अलग अलग कंट्री के लोगों को अपने प्लेटफॉर्म में लाऊं और उनको भी नेम फेम मिले और मेरा भी मान सम्मान और बढ़े कि हाँ, इंटरनेशनल ग्लैम आइकॉन कुछ अच्छा कर रहा है. जो लेडीज़ हैं, जो मिसेज लेडीज, जो हाउस वाइफ हैं, जो घर में रहती हैं, वो तो आगे आ ही रही हैं. जो हमारे जितने डॉक्टर्स हैं, आर्मी ऑफिसर्स हैं, उनको भी ये फैशन फील्ड का बहुत शौक होता है. तो वो जब जुड़ते हैं ना, तो हमें भी बहुत अच्छा लगता है कि चलो, ये पूरा इंडस्ट्री ऐसा नहीं कि कोई बड़ा छोटा नहीं, एक प्लेटफॉर्म में बड़े से बड़े डॉक्टर से लेके छोटे छोटे घरों से भी, जो छोटे छोटे शहरों से रहते हैं, गाँव से आते हैं, वो सब एक